अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं सरदार उसामा काउंसलर D11 मरीर एक्सप्रेसवे के फ़र्स्ट इंटरचेंज से आपको अपडेट दे रहा हूँ। ये इंटरचेंज जो कि कयूमाबाद इम्तियाज़ सुपर स्टोर के बिल्कुल साथ है, जो कि फ़र्स्ट इंटरचेंज है। इस पे आप देख सकते हैं हैवी मशीनरी लगी हुई है और दिन रात बड़ी तेज़ी से काम हो रहा है। इंशाल्लाह फ़ेज़ 1 एक्सपेक्टेड है मरीर एक्सप्रेसवे का, जो कि दिसंबर में ऑपरेशनल हो जाएगा। तो इंशाल्लाह जो मुसाफ़त है DHA कराची से लेके DHA सिटी कराची तक, वो इंशाल्लाह रिड्यूस हो जाएगी। जो आज हमारा टाइम गेन होता है 1 आवर का, वो रिड्यूस होके इंशाल्लाह फ़ेज़ 1 के कंप्लीट होने से 40-35 मिनट पे आ जाएगा, और जब ये पूरे फेजेस कंप्लीट होंगे 20-25 मिनट्स पे आ जाएगा ये रास्ता। थैंक यू, अल्लाह हाफ़िज़।